नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं टेक्निकल प्लेस। मैं हूं आपका दोस्त। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आज हम विदाउट कॉपीराइट साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके दिखाएंगे। और वो साउंड इफेक्ट आप अपने यूट्यूब वीडियो में डाल सकते हैं, जिससे कॉपीराइट स्ट्राइक आपको नहीं आएगी। चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र ओपन कीजिए, उसमें अपने यूट्यूब चैनल ओपन कीजिए। अब ये यूट्यूब चैनल डैशबोर्ड पे हमें अब यहाँ से हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे ऑडियो लाइब्रेरी दिख रहा है आपको दोस्तों, इस पे क्लिक कीजिए। इस पे हम क्लिक किया तो एक नया टैब ओपन हो रहा है। हम वेट करते हैं दोस्तों। ये टैब ओपन हो गया। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए दोस्तों, ऑडियो लाइब्रेरी फ्री म्यूजिक साउंड इफेक्ट्स। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये कई सारे साउंड इफेक्ट हैं। यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हैं। तो हम इस वाले साउंड इफेक्ट को चला के दिखाएंगे। ये ओपन हो रहा है दोस्तों। ये दोस्तों देखिए, साउंड इफेक्ट हमने चला के दिखाया। यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम डाउनलोड करके दिखाते हैं। अगर में से कौन सा भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपने वीडियो में लगाएंगे तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा दोस्तों। तो दोस्तों, ये देखिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो रहा है। तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो आज की? ये आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।